चलो देखते हैं कौन सा देश का बंदा पावरफुल है। चीन नहीं हुआ भाई, इससे भी नहीं हुआ। पाकिस्तान। अबे भाई इसने भी दोनों हाथों से उठाया, इसने भी नहीं हुआ इसका भाई। अब भाई इंडिया की बारी है भाई। अगर आप लोग इंडिया को सपोर्ट करते हो दिल से तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें भाई, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। ओ भाई लोग, इंडिया के बंदे ने तो एक ही हाथ से उठा लिया भाई।